नमस्ते, बेस फूड रेसिपीज में आपका स्वागत है। आज की रेसिपी है कटला फिश। कटला फिश के लिए अदरक, लहसुन, हरी मिर्च की पेस्ट, नींबू का रस, मिरी पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और नमक। अभी हमें एक एक करके सब डालना है। अच्छी तरह से मिक्स कर देना है और 10 से 15 मिनट तक ही मैरिनेट करने को रख देना है। अभी पूरी तरह से मैंने मसाला लगा दिया है। अभी 10 से 15 मिनट तक हमें ऐसे ही रखना है। आप फ्रिज में भी रख सकते हो, नहीं तो ऊपर भी रख सकते हो। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली है, उसमें तेल डालकर गरम होने दीजिए और बाद में एक एक फिश डालिए। और 10 से 15 मिनट तक पकने दीजिए। अभी हम दूसरी बाजू भी फ्राई होने दीजिए। फिर से 10 से 15 मिनट तक पकने दीजिए। देखिए हमारे फिश फ्राई कितने अच्छे तरह से हो चुके हैं। अभी हमारे फिश तैयार है। अभी हम एक एक करके निकाल लेंगे।
उसी तरह से हमें फिश फ्राई करना है। अब हमारे फिश फ्राई हो चुके हैं। गर्मा गर्म फिश फ्राई तैयार है। Thanks for watching. Like and subscribe my video.